So let's see how to nebulize a patient if our patient is on ventilator। और ये वीडियो स्पेशली स्टूडेंट नर्सेस के लिए है और उन फ्रेशर्स के लिए है जो फर्स्ट टाइम वेंटिलेटर पे पेशेंट देख रहे हैं और उन्हें नहीं पता कि वेंटिलेटर पे पेशेंट को नेबुलाइज कैसे करना है। सो बेसिकली वेंटिलेटर पे पेशेंट को नेबुलाइज करने के लिए हम नॉर्मल नेब किट का यूज नहीं करते हैं। यहाँ पे हम यूज करते हैं टी नेब, जो कि टी शेप का होता है, इसलिए हम इसको टी नेब बोलते हैं। इसका वन एंड कनेक्ट करेंगे हम वेंटिलेटर से इसीलिए क्योंकि आजकल वेंटिलेटर में नेबुलाइजेशन का ऑप्शन होता है, तो इसीलिए हम इसको एक एंड करेंगे कनेक्ट वेंटिलेटर से, सेकंड कनेक्ट होगा हमारा नेब किट से। इसके बाद टी शेप का जो ट्यूब है उसको हम कनेक्ट करेंगे बिटवीन ईटी ट्यूब एंड एचएमई फिल्टर। एक एंड कनेक्ट होगा एचएमई फिल्टर से, सेकंड एंड हमारा कनेक्ट होगा ईटी ट्यूब से। कभी भी टी नेब को हम एचएमई फिल्टर के बाद में कनेक्ट नहीं करेंगे, हमेशा उससे पहले ही कनेक्ट करना है। यहाँ पे मैं नेबुलाइजर स्टार्ट कर रही हूँ, टाइमर सेट कर दिया है एंड स्टार्ट रेस्ट। इसके बाद अभी थोड़ा सा टाइम रह गया नेब फिनिश होने में। अगर आपके पास वेंटिलेटर में नेबुलाइजेशन का ऑप्शन नहीं है तो आप सेम जो आपके वॉल पर ऑक्सीजन सेटअप है उससे नेब कर सकते हो, सब कुछ सेम रहेगा, बस आपको एंड जो मैंने वेंटे से कनेक्ट करा था उसको आपको वॉल से कनेक्ट करना।